अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू डॉक्टर रशिका चैनल। कैसी आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। व्यूअर्स आज हम आपके साथ शेयर करेंगे सेलोकोटिप इंजेक्शन के हवाले से। जो 100 mg सेलोकोटिप इंजेक्शन है व्यूअर्स, इसका इस्तेमाल ये किस तरह यूज़ होते हैं तो चलिए बताते हैं, आपके साथ शेयर करते हैं। ये दवा मुख्तलिफ़ बीमारियों में यूज़ होती है, जैसे गठिया, शदीद एलर्जी के लिए, और जैसे खून की खराबी, जो खून की बीमारी, सांस लेने में दुश्वारी, बास कैंसर, इनकी बीमारी, आंखों की खराबी और जल्द की बीमारी के इलाज के लिए यूज़ होती है। वह इस इंजेक्शन को यूज़ करने से एलर्जी किस्म के रद्द-ए-अमल को रोका जा सकता है। हाइड्रोकोर्टिज़ोन को बाज़ औक़ात दूसरे तब्दील करने के लिए दूसरी दवा के साथ भी यूज़ किया जा सकता है, और उनके हार्मोन्स को तब्दील करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। अच्छा व्यूअर्स, तो लगाने का तरीका बताते चले आपको। लगाने का तरीका, इस इंजेक्शन को डायरेक्ट आईवी या आईएम यूज़ किया जाता है व्यूअर्स। या इस तरह यूज़ कर सकते हैं एलर्जी के लिए। और अपने इस दवा को खुद से बंद नहीं करना व्यूअर्स। और जिसके अगर आप इसे खुद से बंद करेंगे, रोकने की कोशिश करेंगे, तो व्यूअर्स अपने डॉक्टर से पूछ के रोकिएगा। दवा को खुद से रोकेंगे तो आपको बदतरीन हालत हो सकती है। इसके अलावा आपको कमज़ोरी वगैरह हो सकती है व्यूअर्स। मतली, पट्टों में दर्द, थकावट हो सकती है, चक्कर आना जैसे अलामात सामने आ सकते हैं व्यूअर्स। तो चलिए आपको बताते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के हवाले से। तो पेट का दर्द और पेट की खराबी, सर का दर्द, चक्कर आना, नींद में दुश्वारी, भूख में तब्दीली, महासे या इंजेक्शन की जगह पर दर्द, सूजन हो सकती है। व्यूअर्स, अगर इनमें से कोई भी अलामात या असरात देख रहे हैं आपको देर तक रहता है तो बदतर हो जाता है, तो अपने डॉक्टर से ज़रूर रब्ता करें। मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात जो आपको कहने वाली हुई व्यूअर्स, इस पर गौर कीजिएगा। ये दवा आपके बीपी को हाई कर सकता है, ब्लड प्रेशर को बढ़ा सकता है व्यूअर्स, जो डायबिटिक का सबब बन सकती है या ख़राब हो सकती है। अगर आपको हाई बीपी अलामात है, जैसे कि प्यास, पेशाब में इजाफ़ा होना, और फ़ौरन अपने डॉक्टर से व्यूअर्स इस बारे में ज़रूर बात कीजिएगा। अगर आपको पहले से डायबिटिक है तो हदायत के मुताबिक बाकायदगी से चेक करें और नताइज अपने डॉक्टर से शेयर करें। आपके डॉक्टर आपको डायबिटिक के दवा और ज़रूरत पर आपको वर्जिश का प्रोग्राम या खुराक को एडजस्ट करने की दवा देंगे या आपको बताएंगे। इसके हवाले से आपके इंजेक्शन से लड़ने की सलाहियत को कम करता है, लिवर्स या इन्फेक्शन को ख़त्म करता है। इससे आपको संगीन इन्फेक्शन लगाना या होने का इम्कान बढ़ सकता है। व्यूअर्स, इस इंजेक्शन को गौर से देखिएगा। इस इंजेक्शन को जब भी लें तो अपने डॉक्टर से अपनी एलर्जी के बारे में भी बताएं। कोई और मसला है तो साफ साफ उनसे कहिए, उसके बाद ये इंजेक्शन लगाएं, क्योंकि हाई बीपी वालों के लिए ख़तरनाक हो सकती है। और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।